हेलो दोस्तों, मैं राहुल बांगरे आप सभी का फिर से एक बार आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अगर अपने यूट्यूब चैनल पर, ठीक है, जब भी आप क्या करते हैं, अपना जो भी वीडियो एडिट करते हैं, तो वहां पर कॉपीराइट फ्री साउंड कहां से डाउनलोड कर सकते हैं और जो साउंड इफेक्ट्स होते हैं जो हमारे वीडियोज़ को बहुत अच्छा बनाते हैं, ठीक है, तो ये हम कहाँ से डाउनलोड करते हैं, इसी के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको अगर आपके चैनल पर जो भी कुछ साउंड लगाना है, साउंड इफेक्ट लगाना है या फिर सॉन्ग्स लगाने हैं, तो YouTube आपको क्या करता है कि एक ऑडियो लाइब्रेरी प्रोवाइड करती है। वो आपको, अगर आप अपना YouTube स्टूडियो ओपन करेंगे तो वहाँ पर एक ऑप्शन आता है ऑडियो लाइब्रेरी करके, ठीक है। वहाँ पर आप जितने भी सॉन्ग्स है वो सब सॉन्ग्स क्या कर सकते हैं, वहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं और अपना जो भी वीडियो है वहाँ पर उसको लगा सकते हैं। देन देखिए दोस्तों, जो साउंड इफेक्ट्स भी होते हैं वहाँ पर काफ़ी सारे साउंड इफेक्ट्स भी होते हैं, वो भी आप क्या कर सकते हैं, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, देन अगर आपको जैसे ये 1 2 3 4 ये जो पॉपअप साउंड है, ठीक है, अगर ये आप अपने वीडियो में लगाना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे एक लिंक दिया है, वहाँ से जाकर क्या कर सकते हैं, आप ये भी पॉपअप साउंड डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, ये जब हम लगाते हैं तो हमारा जो वीडियो है वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव और अच्छा बनता है, ठीक है, जिससे ऑडियंस को भी क्या लगता है कि वीडियो में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट लगता है, ठीक है। तो दोस्तों, इस तरीके से क्या कर सकते हैं, आप भी जो भी अपने कॉपीराइट फ्री साउंड्स है वो डाउनलोड कर सकते हैं। देन वैसे भी यूट्यूब पर काफ़ी सारे नो कॉपीराइट साउंड्स अवेलेबल है, वहाँ से भी आप क्या कर सकते हैं, वो जो लिंक है, ठीक है, वो आप गूगल पे जा कर के क्या कर सकते हैं, कॉपी करके वो भी साउंड्स क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं जो नॉन कॉपीराइट है, ठीक है, जिससे आपको कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आएगा, ठीक है। देन दोस्तों, मैंने ऑलरेडी बताया हो कि वीडियो को एडिट कैसे करते हैं, काइन मास्टर पर कैसे एडिट करते हैं, काइन मास्टर बिना वाटरमार्क का कैसे डाउनलोड करते हैं, सारा ऑलरेडी मैंने वीडियोस अपलोड कर दिया हो। तो आप अगर वो वीडियो नहीं देखे हैं तो पहले वो वीडियो भी क्या कीजिए, देखिए कि वीडियो एडिट कैसे करते हैं, ठीक है। तो ये सब इन्फॉर्मेशन मैंने ऑलरेडी अपने यूट्यूब चैनल पर दिया हो। तो आई होप दोस्तों, आपको ये भी वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, और अगर यार चैनल पर नए हैं तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।